कैसे हो गाइस। राधे राधे सभी को। आज हम नया कबूतर लेने आए थे, ये लाल वाला फिलका जो हमें पसंद आया था। सो गाइस इन्होंने हमें दिया नहीं है, जो महंगा बता रहे हैं। कमेंट में बताओ तुम ये कितने तक का होगा ये कबूतर। जितना का तुम बोलोगे मैं हम लोग ले जाएंगे इसे। नेक्स्ट वीडियो में आपको ले जाके दिखा देंगे। सो गाइस एक और हमें पसंद आया था, ये पट्टा ब्लैक चिप वाला, सफ़ेद चिप वाला है वो। और सो गैस पिछली वीडियो में दिखाते हैं हम ले जाकर। कमेंट में बता देना हमें कितने तक का पट्टा और कबूतर ठीक है ये।